हेलो दोस्तों, आज मैं आपको मिलाता हूँ अपने बच्चे के खिलौनों से। तो सबसे पहले आते हैं ये दोनों दोस्तों। एक का नाम है चिंकी और एक का नाम है पिंकी। दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। ये दोनों मेरे बच्चे के खिलौने हैं। और ये डॉगी डॉगी का नाम रोबो है। रोबो, मुड़ीला मुड़ीला मुड़ीला। ओ, लग रहा है रोबो, अरे रोबो का मुड़ी कैसे घूम गया भाई। रोबो लग रहा है गुस्सा है। रोबो, नहीं नहीं नहीं, गुस्सा नहीं हो जाता है। अच्छा, गुस्सा उधर ताक रहे हो, कोई बात नहीं। वाह भालू जी, आप तो नाराज नहीं है ना। भालू जी जी हिला रहे हैं। भालू जी दोस्तों, इनका नाम है भालू जी और ये बहुत ही प्यारे एंड स्वीट हैं। और इनका एक बड़ा भाई और ही सीधा है। आपका नाम क्या है दोस्तों? इनका नाम है बड़ा भालू। और ये दोनों जब भी जहाँ जाते हैं दोनों साथ जाते हैं और हमेशा एक दूसरे के साथ ही रहते हैं। हमें दोस्तों हमेशा एक दूसरे के साथ ही रहना चाहिए, कभी भी एक दूसरे का साथ हम लोग को नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे इन दोनों लोग एक कहीं भी जाते हैं एक दूसरे के साथ ही जाते हैं। और इन दोनों लोग का वो है कुर्सी जिस पे दोनों लोग बैठते हैं। हाँ दोस्तों, इन दोनों दोनों मेज इतनी प्यारी हैं। इस पे एक छोटा भालू बैठता है और एक बड़ा भालू बैठता है। हाँ दोस्तों, और ये है मेरे बच्चे का स्कूटर। दोस्तों, मेरा बापू यही स्कूटर से कहीं भी जाता है आता है। और ये अलाउड तो बहुत ज़रूरी है। और पानी पीने वाला बोतल और क्या है और मग है, जिसे आप नहाते हैं। और ये है दोस्तों मेरे बाबू का कार। मेरे बाबू को कार बहुत पसंद है। और ये मेरे बाबू का स्कूल बैग, जिससे वो स्कूल लेके जाता है। हाँ दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। हाँ, तो ये सब देखिए दोस्तों, ये भालू जी। और आप आइए आपको फिर से मिलाते हैं। तो ये है मेरे बाबू का बैग, वो देखिए, वो है मेरे बाबू का मग जिससे वो नहाता है। और ये दोनों चेयर, दोनों भालू के, दोनों छोटे भालू बड़े भालू दोनों लोग का ये चेयर है। और ये हैं दोनों भाई जो हमेशा साथ रहते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं और क्यूट हैं। और ये है डॉगी डॉगी डॉगी, तुम तो हमेशा ही गुस्सा रहते हो। और ये दोनों जो हमेशा बहुत ही अच्छे लगते हैं। हाँ दोस्तों, देखिए आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आप जब भी आप साथ रहिए, हमेशा साथ रहिए, कभी भी आप अलग ना होइए दोस्तों। ये सब चीज़ें और ये बैग दोस्तों, स्कूल जाते समय आपको अपने बैग को अच्छे तरीके से बंद करके रखना चाहिए ताकि आप उसमें से कोई चोरी ना कर सके। दोस्तों, इसमें आप क्या रखते हैं कमेंट करके बताइए दोस्तों। इसमें तो मेरा बाबू एक पेंसिल, रूल, रबड़, कटर और कुछ किताबें और ड्राइंग बुक और कलर सब लेके जाता है स्कूल। और ये सब भी है मेरे बाबू के खिलौने जो दिन भर उथल पुथल करता रहता है। ये मेरे बाबू का जूता। और ये है क्या, ये दोस्तों ये स्टंप है, इससे आप स्टंप। और ये है मेरे बाबू का बैट। अच्छा दोस्तों, तो अब चलते हैं, जाने का टाइम हो गया। ठीक है, बाय, मिलते हैं कल के वीडियो में। लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए।